प्रोसेसर को फोन की नींव कहा जाता है, जिसका क्रिएशन एसओसी मेकर्स करते हैं और उस नींव पर बिल्डिंग बनाने का काम करते हैं फोन ब्रांड्स। ऐसा बहुत ही कम देखा गया है जब एक इंटरव्यू में एसओसी मेकर और फोन ब्रांड दोनों ही शामिल हो। नमस्कार दोस्तों, मैं केशव खेरा और आज हमारे सभी सवालों के जवाब देने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं मीडियाटेक के डिप्टी डायरेक्टर मार्केटिंग एंड कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन अनुज, और उनके साथ में है ओप्पो के चीफ मार्केटिंग ऑफिसर दमयंत। बोथ ऑफ देम विल टेल अस अबाउट द ऑल न्यू ओप्पो रेनो 6 सीरीज एंड द चिपसेट्स पावरिंग देम। हाय अनुज, हाय दमयंत, वेलकम टू 91 मोबाइल्स। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस फॉर दिस एमए सेशन। कैसे हो आप सब? Hey, Keshav, good to be here today. Hey, Hi, hello. तो अनुज दमयंत, मैं आप दोनों से पहले आप दोनों के बिजनेस रिलेशनशिप के बारे में जानना चाहूंगा कि मीडियाटेक और ओप्पो की जो पार्टनरशिप है, कैन यू गाइस शेड सम लाइट ऑन इट? मीडियाटेक एंड ओप्पो का एसोसिएशन काफी पुराना है एंड वी शेयर अ वेरी क्लोज रिलेशनशिप बिल्ट ऑन ट्रस्ट एंड कॉन्फिडेंस। एंड ओवर द इयर्स हमने साथ साथ मिलकर काफी सारे 4G एंड 5G बेस्ड डिवाइसेज लॉन्च ऑलरेडी करे हैं। And you know, we have been very successful in the market with those particular devices. And for years together, Oppo has been one of MediaTek's important OEM partner. And together, we have explored a journey which is pretty exciting and yet innovating too. And we continue to challenge ourselves to improve on the products regularly and offer end consumer the best mix of advanced technologies, you know, powered by Oppo devices. And at MediaTek, we believe incredible in, incredible out, which means that whatever we put in our Dimensity series, one will come out with the shaping up the 5G experiences with the incredible output, you know. Yeah. And the real excitement comes when the products such as, you know, Oppo Reno 6, Oppo Reno 6 Pro 5G, powered by MediaTek, enter the stage and they steal the show. What do you say about it? Yeah, बिल्कुल. I think हमारा MediaTek के साथ बहुत लंबा, you know, long term collaboration रहा है. और इसके at the heart of this, I think जो हमारी relationship है, it's based on कि हम लोग consumers के लिए नया क्या लेके आ रहे हैं. और जो हमारी partnership है, वो बहुत ही successful रही है. Recently हम लोग जो Reno 5 launch किया था, उसमें हमारा MediaTek 1000 plus Dimensity chipset था. And I think eventually जो product का success है, वो आपके हाथों में होता है. And I think the response that we got for our Reno 5 Pro series was amazing. You know, we grew about 100%. Vis-a-vis the previous generation, and I think this is the love that consumers have for the partnership of Oppo with MediaTek. And I think if you look at what we're doing in the future as well, the Reno 6 series is again powered by the same MediaTek chipsets. And I think the Oppo Reno 6 is going to be even more exciting for consumers. We've got the MediaTek Dimensity 1200 chipset, which is one of the fastest chipsets in the absolutely, world. Absolutely. Right? So it's a really, really exciting product for us. And if you look at the Reno 6 again, I think we've got a new MediaTek 900 chipset in there, which is coming in our product for the first time. That's true. You know, so I think what we've got with this partnership is really fueling innovation. It's fueling an amazing experience for all of you. और हमारे लिए partnership, you know, जम के डट के बैटिंग कर रहे हैं हम लोग, छक्के चौके लगा रहे हैं. And I think it's a really, really exciting partnership for us. Wow, आप दोनों की जोड़ी तो जय वीरु जैसी जोड़ी हो गई. अक्सर देखा गया है कि MediaTek के जो नए प्रोसेसर्स हैं, वो Oppo के स्मार्टफोन में पहले आते हैं. आप इस पर कुछ बोलना चाहेंगे? Well, as you rightly pointed out, Oppo के काफी सारे स्मार्टफोन्स, they have been launched powered by MediaTek in the past, and Damayant also rightly mentioned about one of the chipset which was 1000 plus, which was recently launched and with a great success. On the same lines, Reno 3 Pro, which was also launched in the past by MediaTek Helio P95 processor, followed by another one which was powered by MediaTek Dimensity 700 processor, which was A53s model, was also a great success. And I'm sure, you know, in the times to come, we are going to be certainly collaborating for new models, you know, forthcoming part by MediaTek. And lately, when you mentioned about this particular device, which is Reno 6, you know, again powered by MediaTek Dimensity 900, I think that's been a great device, by the way. Thank you. Well, Anuj ने हमें फोन के प्रोसेसर के बारे में तो बता दिया, लेकिन मैं आपसे फोन की खूबियों के बारे में जानना चाहूंगा. केशव, बिल्कुल. और आपने मुझे ऐसा क्वेश्चन पूछा कि मेरे को सब कुछ एक एक करके मैं बताऊंगा. रटा हुआ है आपने सब कुछ. सब रटा हुआ है. एंड आई थिंक इसमें इतना कुछ है कि यू नो, इट्स अ रियली रियली एक्साइटिंग प्रोडक्ट. सो जो हमारा Reno 6 सीरीज है, आई थिंक व्हाट वी आर ट्राइंग टू बिल्ड विद द Reno सीरीज इज दिस लेगेसी ऑफ रियल इनोवेशन, राइट? और जब मैं इनोवेशन की बात करता हूँ, सो इट्स मीनिंगफुल इनोवेशन कि इसका जो फायदा हो आपकी जिंदगी में, इसका कैसे आप फायदा उठा सकते हैं, इसमें ऐसी क्या खूबियां हैं जो आपकी जिंदगी को और भी बेहतर बनाएंगी. सो इसमें आई थिंक अगर मैं बात करूँ, इसका सबसे पहले जो है, इसकी अगर आप देखेंगे, इसका डिजाइन जो है,
इट्स पैक्ड विद समथिंग दैट वी कॉल द रीनो ग्लो 2.0 और इसमें दो चीजें हैं, ये एट द सेम टाइम इट्स शाइनी बट इट आल्सो हैज अ मैट फिनिश. सो अगर आप देखेंगे इसके आई डोंट नो इफ यू कैन सी दिस बट अगर आप इसका कलर देखेंगे इट काइंड ऑफ चेंजेस एज यू रोल योर हैंड अराउंड इट. इसका हैंड फील लाइक यू एक्सपेक्ट फ्रॉम एनी ओप्पो डिवाइस का जो हैंड फील है इट्स अमेजिंग राइट. सो आई थिंक इन टर्म्स ऑफ डिजाइन एंड टर्म्स ऑफ जस्ट द रीनो 2.0 जो इसका मैट टेक्सचर है इट्स एन अमेजिंग प्रोडक्ट. सो आई थिंक टू बिगिन विद डिजाइन स्टोरी इसकी बहुत ही खूब है. Secondly, I think if you look at the chipset which we've kind of built along with Dimensity 1200, isme again I think performance ki jo baat karein, it's by far the best. Right? I think it's one of the best Reno devices we've ever launched. And the way the chipset really works for us is, iske agar aap baat karein Color OS ke saath, so what it does really is it makes your life simpler in many ways, right? So आपका gaming experience जो है वो बेहतरीन होता है. इसके साथ अगर आप videos लेते हैं, आप videos edit कर रहे हैं, we almost call it a editing studio on the go. Oh, nice. No, so it's a very very powerful device. From a design standpoint, like I said, it's got some amazing product stories. And I think the last thing which I want to kind of talk to you about is what all you can do with the video. So videography जो है इसकी बेहतरीन है. So Reno 6 is actually the first smartphone to achieve cinematic bokeh flare. पोर्ट्रेट वीडियोज यूजिंग AI, राइट. और इसमें आपको बेसिकली क्या मिलता है, रात के टाइम पे अगर आप वीडियो शूट करें सो यू विल गेट अ बोके फ्लेयर ऑन वीडियो व्हिच हैज नेवर एवर बीन अचीव्ड ऑन अ स्मार्टफोन. सो आई थिंक दैट्स रियली रियली एक्साइटिंग. और जो हम लोगों ने फीचर्स पिछले अपने रीनो 5 में लॉन्च की थी वो भी इसमें है, व्हिच बेसिकली मींस यू विल हैव अमेजिंग AI हाईलाइट वीडियोज एट नाइट विद पावर्ड बाय द FDF टेक्नोलॉजी. एंड सो ऑल ऑफ दिस अलॉन्ग विद आवर स्टैंडर्ड DSLR क्वालिटी पिक्चर्स एंड वीडियोज बेसिकली मींस दिस इज अ pocket studio in your hands. So I think जो इसकी videography storyline है बहुत ही amazing है. तो basically DSLR को competition दे रहे हैं आप लोग. बिल्कुल. But आपने अपनी अपनी conversation में अभी तक ये बताया कि MediaTek Dimensity 900 chipset मिलता है Oppo Reno 6 में. पर मैं अनुज से पूछना चाहूँगा कि इस processor के साथ ये phone India में पहला phone है, right? आप इस phone के बारे में कुछ और बता सकते हैं कि कितना smart है processor? Absolutely. Like MediaTek Dimensity 900 processor का global launch हमने recently में किया था. Unlike you know the man just now stated that Reno 6 is powered by MediaTek Dimensity 900 chipset. So 900 chipset brings actually a lot of interesting features, you know, which we can see on the Oppo device, right? Such as display 4K HDR enhancements and the most important is the 5G feature, right? Wherever it's available, that's really important, right? Dimensity 900 is built on 6-nanometer technology, which is equipped with a powerful ARM Mali G68 MC4 GPU, which is one of the most important things, you know, in the device, which we look forward for. I'm sure you would agree with me on that. It's right? Too complicated. Yeah, absolutely. And, you know, probably the independent processing unit, you know, which is delivering the optimal power efficiency, you know, which is a need of an hour, you know. I'm sure all of us here, you know, we always need that our phone should have the best of the battery consumption there, right? And I mean, you also mentioned about the gaming experience. You get the gaming in this phone is just because of the MediaTek Hyper Engine gaming technology, which is 3.0, with that of a dual SIM standby, Wi-Fi 6 connectivity, and the camera capabilities, you know, which are being added with that of a support of AI enhancements and many more, you know. So this will actually empower our consumers, you know, to get an incredible experiences, you know, be it from an angle of 5G, gaming, video, recording or imaging. So overall, अगर आप देखें तो इस processor में वो सारी खूबियाँ हैं जो आप एक phone में चाहते हैं. दमयंत ने अभी बोला एक DSLR camera, खाली camera ही नहीं, the kind of connectivity, the kind of probably the interesting stuff which one needs in a smartphone, I believe it would be available in this phone, which is one of the first phones launched not only in India but globally powered by MediaTek Dimensity 900. So basically, इतने सारे features होने के बाद हम कह सकते हैं कि definitely बहुत powerful smartphone है. Absolutely, people are going to be loving that. I think हम लोग smartphone के बजाय इसको super phone ही बोलते हैं. Super phone because इतनी technology packed है, it's an amazing device. Super DSLR phone. Super DSLR phone. अनुज इतना ही नहीं, Oppo Reno 6 Pro में MediaTek Dimensity 1200 chipset मिलता है, जो कि काफी powerful और special माना जाता है. उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? Well, in continuation to what Dharman just now mentioned about the interesting Reno 6 Pro device, MediaTek Dimensity 1200 is a flagship-based SoC which comes with that of 6-nanometer technology. It is having best-in-class AI features, camera experiences,
and is one of the fastest, brings in fastest smartphone octa-core CPUs ever with a clock speed of 3 GHz, with a clock speed of 22% better CPU performance and 25% power efficient versus the previous generation. It comes with ARM Mali G77 MC9 GPU with a 6-core MediaTek APU 3.0, which also delivers 13% more performance in that of AI-based features and overall camera performance, gaming enhancements, and many more features. It is also equipped with ImageIQ camera enhancements for 20% better night shot capture, AI Pano night shot, and overall HDR capabilities for amazing photography experience. Dimensity 1200 mein latest MediaTek HyperEngine 3.0 technology hai, which will certainly enhance the gaming experience for you and for you as well. Yeah. So like all of you can see that while 900 brings the premium features, Dimensity 1200 brings the most flagship features for end consumers. So you can all enjoy the flagship 5G experience with that of Dimensity 1200 chipset. Absolutely, you should experience this phone in gaming technology. जो ऑल राउंडर हो, यू नो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि कैमरा बढ़िया है बट गेमिंग एक्सपीरियंस इतना कुछ खास नहीं है. सो आई थिंक व्हेन यू लुक एट दी ओप्पो रीनो सीरीज, दिस फोन आर मेड फॉर अमेजिंग ओवरऑल एक्सपीरियंस, यू नो. और तो अगर आप इसका गेमिंग इंटरफेस देखें, बहुत बहुत खास है. एंड आई थिंक इफ़ यू लुक एट हाउ गेमर्स कैन काइंड ऑफ रियली एंजॉय दिस, वी हैव विद कलर 11.3, वी हैव अ 4D इमर्सिव गेमिंग एक्सपीरियंस विद गेम फोकस मोड, वी हैव क्विक स्टार्टअप, वी हैव द हाइपर बूस्ट 4.1 इन द रीनो 6 प्रो 5G एंड हाइपर बूस्ट 4.0 इन द रीनो 6 5G. देयर इज अ ओ रिलैक्स मोड एंड एडिशनली आई थिंक वी हैव समथिंग कॉल्ड द रैम एक्सपेंशन विच विल रियली ईज अप द प्रेशर ऑन द सिस्टम. एंड लास्टली आई थिंक अगर बात करें प्राइवेसी और सिक्योरिटी की, अगेन ColorOS is outstanding. So we've kind of continued adding features which will benefit consumers at the end. You know, I was counting all these features on my fingers. कि इतने सारे features. उंगलियां खत्म हुई कि नहीं? उंगलियां खत्म हुई actually में. But आपने इसके internal बहुत सारे features बता दिए. आपने ये भी बताया, अनुज ने बताया, ये 5G smartphone है जिसमें आपको Dimensity 900 1200 chipset मिल जाता है. जी. लेकिन मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इन दोनों फोन्स में कौन कौन से बैंड का सपोर्ट है, क्योंकि कंट्री के हिसाब से बैंड बदल जाता है. जी. क्या आप इसकी 5G कैपेबिलिटी के बारे में बता सकते हैं? जी बिल्कुल, 5G के बारे में अगर मैं बात करूँ, इट्स बीन एन एरिया ऑफ फोकस फॉर ओप्पो, राइट. और हम जो प्रीवियस जनरेशन फोन था हमारा, जो रीनो 5, उसमें भी हम लोगों ने 11 बैंड्स को लाइक एनेबल किया था. एंड आई थिंक 5G इज़ द फ्यूचर. सो इसमें कोई दो राहें नहीं है कि 5G में 11 बैंड. लाइक आई थिंक फ्रॉम एन ओप्पो स्टैंड पॉइंट, वी आर एनेबलिंग आर डिवाइसेज फॉर जस्ट अबाउट एवरी स्टेट, एवरी सिचुएशन. तो जो रेनो 6 है, 13 5G बैंड सपोर्ट करेगा, राइट. सो इट्स रियली रियली फ्यूचर रेडी. सो आई थिंक व्हेन यू टॉक अबाउट 5G एंड विच इज़ द मोस्ट केपेबल डिवाइस इन द मार्केट राइट नाउ, That's your choice. तो मतलब पहले से रेडी है, कोई भी बैंड आ जाए इंडिया में, बिल्कुल Reno 6 Pro को सपोर्ट करेगा. बिल्कुल, बिल्कुल. 6 भी आज में, राइट? बिल्कुल. ओके. अब ये हो गए इसके इंटरनल्स की बात. आपने बहुत सारे फीचर्स बता दिए, अनुज ने बहुत सारे फीचर्स बता दिए. पर यहाँ जानना चाहूँगा कि ओप्पो जो है वो कस्टमर रिलेशनशिप को कैसे डील करता है, कस्टमर के साथ कैसा रिलेशनशिप है? जी जी बिल्कुल. अगर आप ओप्पो की जर्नी देखेंगे पिछले 6-7 सालों में, यू नो, हमारे लिए कस्टमर्स के साथ एक कंटेक्चुअल रिलेशनशिप बनाना बहुत बहुत ज़रूरी था. वी हैव ओवर 60,000 पॉइंट्स ऑफ सेल राइट अक्रॉस इंडिया. वी आर अवेलेबल ऑन ऑल दी मेजर ई कॉमर्स पोर्टल्स इज वेल. सो फ्रॉम आर पर्सपेक्टिव, यू नो, हम लोग विद रीनो 6 वी टेकिंग अनदर स्टेप टू गेट क्लोजर टू आर कम्युनिटीज एंड यूजर्स. सो हम लोगों ने जो लॉन्च किया है इज द ओप्पो कम्युनिटी. इट्स अ गेट वे टू ऑल ऑफ यू टू एक्सपीरियंस द लेटेस्ट फ्रॉम ओप्पो. वी आर ऑल्सो इन्वाइटिंग आर कंज्यूमर्स टू बिकम टेक इन्फ्लुएंसर्स. तो जैसे आप हैं, आप ही की तरह नया जनरेशन आ सकता हूँ. बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. हम आपको सिखाएंगे अच्छा टेक इन्फ्लुएंसर कैसे बन सकते हैं. सो जो हमारा टेक स्टूडियो प्रोग्राम है, उसमें हम चाहते हैं कि आप जैसे जो टेक इंथूजियास्ट हैं आए हमारे साथ काम करें, और आप सब इन्फ्लुएंसर्स को एक चांस मिलेगा हमारा प्रोडक्ट रिव्यू करने के लिए, नॉट जस्ट द रीनो 6 सीरीज बट ऑल्सो इन द फ्यूचर द न्यू प्रोडक्ट्स दैट वी लॉन्च. सो यू नो, इट्स अनदर स्टेप फॉर अस टू काइंड ऑफ गेट क्लोज
क्लोजर टू आवर कंज्यूमर्स. वी ऑल्सो लॉन्च आर ई स्टोर, और जो ई स्टोर है वो एक वन स्टॉप शॉप है, हर चीज़ जो आपको ओप्पो से चाहिए वो खरीदने के लिए. एंड इट रियली डेमोन्स्ट्रेट्स अ कमिटमेंट टू क्रिएटिंग यू नो अ सेफ शॉपिंग एनवायरमेंट फॉर ऑल ऑफ यू. हम लोगों ने रिसेंटली माई ओप्पो ऐप लॉन्च किया है आप सब लोगों के लिए, यू नो, सो इस कम्युनिटी में जो है आप सब जो हमारे यूजर्स हैं, हमारे जो कंज्यूमर्स हैं, हम चाहते हैं कि आप कोई भी अगर सपोर्ट की ज़रूरत हो इस इंटरैक्टिव ऐप में आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं, आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं, डायरेक्ट और इमीडिएट सर्विस पा सकते हैं. एंड दिस कम्युनिटी रियली इज गोइंग टू हैव अ लॉट ऑफ बेनिफिट्स. वी इंट्रोड्यूस्ड रिसेंटली द ऑप्शन ऑफ होम डिलीवरी, सो घर बैठे बैठे आप अपना फेवरेट ओप्पो डिवाइस पा सकते हैं. आपको सिंपल एक टेक्स्ट भेजना है व्हाट्सएप के ऊपर एंड द फोन विल बी विद यू, राइट? सो ऑल ऑफ दीज थिंग्स आर बेसिकली काइंड ऑफ पुटिंग द कंज्यूमर एट द सेंटर ऑफ आर वर्क, एंड वी टेक ग्रेट प्राइड इन रियली वर्किंग क्लोजली विद यू. Along with this, we also have a long-term omni-channel strategy. Omni-channel को अगर मैं सीधी तरीके में बात करूँ, omni-channel का मतलब है अगर आप चाहें आपके online shopping आप कर सकते हैं, अगर आप चाहें आपके घर के एकदम पास Oppo का कोई store होगा, so if you want a personal interaction with the brand, आप हमारे stores में आके खरीद सकते हैं. And I think this whole commitment to consumer centricity is what's at the center of Oppo and how we want to kind of work in India. बहुत कुछ है कस्टमर्स के लिए, बट कस्टमर्स बड़ा क्वेश्चन यहीं पे खत्म नहीं होता है. मैं आप दोनों से पूछना चाहूँगा कि यू नो कस्टमर्स की जो डिमांड है ना वो फ्रीक्वेंटली बदलती रहती है, तो आप ओप्पो एंड मीडियाटेक आप दोनों कस्टमर्स की डिमांड को कैसे केटर करते हैं? वेल, आई वुड लाइक टू ऐड हियर, यू नो, इंडिया के अंदर जिस तरह से इंटरनेट पेनिट्रेशन बढ़ रही है, यू नो, विद द करंट सिनेरियो एंड कस्टमर प्रेफरेंसेस भी कॉन्स्टेंटली चेंज होती रहती हैं. And we at MediaTek, you know, we're always keeping humans in mind when we are building our technology. Mm-hmm. So as end of the day, jo bhi koi personal lives hai aur professional lives hai, jiska integral part ban chuka hai ye phone, you know, it is just not being used only for calling, but it's very, very important part of life, right? So hum wo sari jitne bhi features hain, hum log users ki requirements hain, hum unko capture karte hain advance mein. And we try our best ki hamari R&D ki help se wo sare ke sare features aapko ek chote se chip ke andar aapko mile. So as end of the day, jo phone ek end consumer use कर रहा है, they can really experience the overall immersive experience, you know, from that particular device. Be it then, you know, we have already talked about so many features today, right? Be it camera performance, gaming performance, overall performance, and of course, 5G experience wherever which is available, you know. So I think we always plan, you know, all these things keeping in mind whether they are powered by our Dimensity series, which is Dimensity 900, or our flagship Dimensity 1200 series. So we are always trying to take a step forward in this direction. So as our end consumers, our partners, our OEMs, you know, they can come out with the seamless and unparalleled smartphone experience for end consumers. And I think, look, इससे जुड़ा हुआ, आई थिंक द फिलोसफी ऑफ ओप्पो इज ऑल्सो वेरी सिमिलर. सो हमारी जो फिलोसफी है, इट्स एसेंशली इन वन लाइन, इट्स टेक्नोलॉजी फॉर मैनकाइंड, काइंडनेस टू द वर्ल्ड, राइट? एंड आई थिंक इसमें जो हम बताने की कोशिश करें, इट्स एसेंशली अगर टेक्नोलॉजी हमारी जिंदगियां सुधारे नहीं तो टेक्नोलॉजी का कुछ फायदा नहीं है, राइट? सो आई थिंक हमारा जो पर्पस है, सिंगुलर पर्पस है, इट्स हाउ कैन वी यूज टेक्नोलॉजी टू मेक एवरीवन्स लाइफ्स बेटर, राइट? एंड आई थिंक व्हाट वी डू फ्रॉम एन R&D स्टैंड पॉइंट, जो हमारे प्रोडक्ट हम बनाते हैं, इट्स ऑलवेज अबाउट हाउ कैन वी एड अ न्यू डायमेंशन टू पीपल्स लाइफ्स, राइट? सो आई थिंक व्हेन वी लुक एट द वेरियस सेगमेंट्स दैट वी प्रेजेंट इन, हमारी अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इनोवेशन और R&D में देखें, आई थिंक जो भी हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, इट्स एसेंशली टू हेल्प पीपल्स लाइव्स इंप्रूव, राइट? टू हेल्प पीपल गेट मोर प्रोडक्टिव इन व्हाट दे डू. एंड आई थिंक जो हमारी नेक्स्ट जनरेशन ऑफ प्रोडक्ट सीरीज आ रही हैं, आई थिंक इट्स अबाउट अ कनेक्टेड वर्ल्ड, राइट? सो देयर इज ऑफ कोर्स अ स्मार्टफोन एट वन एंड, बट वी हैव लॉन्च्ड आवर IoT डिवाइसेस, वी हैव गॉट अ स्मार्ट वॉच इन प्लेस, वी हैव गॉट अ स्मार्ट बैंड. सो आई थिंक एक तरीके से अलग अलग पीसे, टुकड़े, टेक्नोलॉजी के टुकड़ों को जोड़ने का काम हम लोग करने की कोशिश कर रहे हैं. एंड आई थिंक द फ्यूचर इज गोइंग टू बी ड्रिवन बाय टेक्नोलॉजी, एंड आई थिंक आवर पर्पस इज हाउ कैन वी सिंपलीफाई दैट फॉर पीपल टू एंजॉय. बेसिकली पूरा एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर, बिल्कुल बिल्कुल, यूजर्स के लिए बेनिफिट रहेगा. बिल्कुल, इनफैक्ट ओप्पो रेनो 6 प्रो के इतने सारे फीचर जानने के बाद मैं डेफिनेटली कह सकता हूं बहुत सही फोन है, स्पेशली वीडियोग्राफी फीचर जो आपने बताए थे मुझे. जो वर्ड यूज करना चाहते हैं वो धासु था ना? वो मुंह से निकला नहीं. नहीं, बिल्कुल, आई थिंक इट्स अ ग्रेट डिवाइस, इट्स अ ग्रेट प्रोडक्ट. तो दमयंत, अनुज, हमने ओप्पो रेनो 6 प्रो और 6 के बारे में बहुत कुछ जान लिया. हमने जान लिया कैसे डायमेंशन 900 और डायमेंशन 1200 बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है, बट ओप्पो मीडियाटेक से हमारे व्यूवर्स आगने वाले दिनों में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? Well, MediaTek 5G domain mein hamesha hi front runner raha hai, and you know we have been actually ambitiously always pursuing the vision of creating the innovative technologies and delivering the incredible 5G solutions overall for our partners.
एंड नॉट ओनली दैट, MediaTek में हमारा विजन यही रहा है कि जो 5G टेक्नोलॉजी है दैट शुड डेमोक्रेटाइज करके सारे के सारे हर एक कोई इंडियन उसको यूज़ कर सके, राइट? एंड नॉट ओनली इन दी स्मार्टफोन एरिया, बट वी आर एक्चुअली पावरिंग अराउंड 2 billion डिवाइसेज एनुअली, विच इज़ अ मिक्स ऑफ स्मार्ट होम्स, स्मार्ट IoT एंड AIoT बेस्ड डिवाइसेज, यू नो. एंड द गोल इज़ ऑलवेज देयर, यू नो, कि हमारी जो टेक्नोलॉजी है विद द काइंड ऑफ इंक्रेडिबल एक्सपीरियंसेज, यू नो, विच आर पार्ट ऑफ MediaTek, कुड बी यूज्ड बाय अक्रॉस द सेगमेंट्स, यू नो, अक्रॉस द वर्ल्ड. सो हमारी तरफ से आई थिंक जो सिंपलिसिटी है थिंकिंग की वो है, we want to kind of create a connected world for our consumers, right? And I think jo hamare devices aane wale hain future mein, of course 5G is going to be a critical part of that, but in essence I think what we are looking as Oppo to do is to bring meaningful innovations into your lives. How can we kind of, you know, really leverage the power of 5G in simplifying life for you, in making devices, putting devices in your hands that really kind of enable you to do great things. ओके वेल, तो मुझे लगता है कि हमारे ऑडियंस को ओप्पो और MediaTek के नए डिवाइस का थोड़ा भी वेट करना पड़ेगा. बट जाने से पहले मैं आप दोनों से एक सम अप लाइन पूछना चाहूँगा, क्या कहना चाहेंगे आप अपने प्रोडक्ट्स के बारे में? आई वुड से फ्रॉम अ टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू, इनक्रेडिबल इन, इनक्रेडिबल आउट. एंड फॉर मी द Reno 6 सीरीज इज योर नेक्स्ट 5G सुपर फोन. डेफिनेटली इट्स अ नेक्स्ट 5G सुपर फोन. वेल थैंक यू दमयंत, थैंक यू अनुज फॉर जॉइनिंग अस एट 91 मोबाइल्स फॉर दिस गेमिंग सेशन. आप दोनों के साथ बात करके सीरियसली बहुत अच्छा लगा, स्पेशली योर ह्यूमर. Thank you. बहुत ही धासो इंटरव्यू था. Thank you so much. In your language. And I'm sure कि आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और आपको मालूम पड़ गया होगा कि Dimensity 900, 1200, Oppo Reno 6 और 6 Pro कितने पावरफुल डिवाइसेस हैं, प्रोडक्ट्स हैं. पर फिर भी आपकी कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, मैं दमयंत और अनुज से पर्सनली इनके आंसर्स पूछूंगा और आपको बताऊंगा. और हमेशा की तरह अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें. अंटिल देन, दिस इज केशव खेरा विद दमयंत एंड अनुज साइनिंग ऑफ.